देख लीजिए पुराना चार्जिंग सॉकेट निकालने के बाद मैंने नया सॉकेट डाल रहा हूँ। देख लीजिए हॉट एयर मशीन की हीटिंग 300 से 350 रखें और आयरन की भी 300 से 350 रखें, जिससे आपका काम अच्छे से होगा। देख लीजिए जैसे कि मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ। उसे कॉटन से या थिनर से या पेट्रोल से अच्छे से क्लीन कर लें। उसके बाद सॉकेट लगाएं। उसे पेस्ट लगाने के बाद शोल्डर वायर का उपयोग करके आयरन की मदद से चार्जिंग सॉकेट को सोल्ड कर लें। चार्जिंग सॉकेट की 5 पिनों को अच्छे तरह से सोल्ड कर दें, जैसे कि आपका चार्जिंग और डाटा ट्रांसफर की पिनें होती है ना, वो भी क्लीन सेट हो जाएंगे। देख लीजिए सॉकेट